पूर्णिमा की ठंडी निगाहों के नीचे एक आदमी और एक औरत एक चट्टान की खाई के खिलाफ सिलहूट में खड़े हैं। उनके आंकड़े रात के खिलाफ तेज हैं। एक अकल्पनीय भयावह क्षण में महिला एक रोते हुए बच्चे को नीचे अंधेरे शून्य में फेंक देती है, जिसकी आवाज जंगल की चुप्पी में समा जाती है। एक बड़ा नारंगी बिल्ली एक मूक गवाह गहरी चिंता से देखता है। उसकी आंखें उसके सामने हो रही त्रासदी को दर्शाती हैं। जंगल में गहराई में एक बिल्ली झाड़ियों से गुजरती है। उसका एकमात्र ध्यान एक बच्चा है। ऊपर ऊंचाई पर एक बाज नीचे झपटता है, अपने घोंसले से एक बच्चे को झपटता है, जबकि दृढ़ बिल्ली एक ऊंचे पेड़ पर चढ़ना शुरू कर देती है। बिल्ली बच्चे को सुरक्षित पकड़े हुए रात में आशा की किरण अस्पताल की दूर चमक की ओर दृढ़ता से आगे बढ़ती है। अस्पताल के कमरे की शांत शांति में एक बच्चा शांति से सो रहा है, जिसकी निगरानी एक नारंगी बिल्ली कर रही है। बिल्ली आत्मविश्वास से अस्पताल के गलियारे में चलती है, अब एक डॉक्टर के रूप में कपड़े पहने हुए एक मानव डॉक्टर के पीछे। बच्चा बिल्ली की ओर बढ़ता है, उनका बंधन एक कोमल स्पर्श से सील हो जाता है।